हेलो गाइस, दिस इज चेतन वर्मा एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल सीएसटी इंस्टीट्यूट। सो इस वीडियो के अंदर मैं बताना चाहता हूँ आपको कि क्लासिफिकेशन कैसे काम करता है। सो मशीन लर्निंग की इस वीडियो के अंदर हम ये देखेंगे कि क्लासिफिकेशन कैसे काम करता है। सो हाउ डज क्लासिफिकेशन वर्क। द बेसिक आइडिया बिहाइंड क्लासिफिकेशन इज टू ट्रेन अ मॉडल ऑन अ लेबल्ड डेटा सेट। जो बेसिक आइडिया है ना क्लासिफिकेशन का, कि वो ये है कि हम ट्रेन करें मॉडल को लेबल डेटा सेट के ऊपर, वेयर द इनपुट डेटा इज एसोसिएटेड विद देयर कॉरस्पॉन्डिंग आउटपुट लेबल्स, टू लर्न द पैटर्न्स एंड रिलेशनशिप्स बिटवीन द इनपुट डेटा एंड आउटपुट आउटपुट लेबल्स। वंस द मॉडल इज ट्रेन्ड, इट कैन बी यूज टू प्रिडिक्ट द आउटपुट लेबल्स फॉर न्यू अनसीन डेटा। सो दिस इज द एक्चुअल आइडिया बिहाइंड दैट। वी हैव टॉक्ड दिस अबाउट दीज थिंग्स टू मेनी टाइम्स। Now, the classification process typically involves the following steps. So, मैं एक्चुअली ये फोटो खोल लेता हूँ आपके सामने इसको, और इनके बारे में एक एक बारे में इन स्टेप्स के बारे में एक एक करके मैं बताता रहूँगा आपको, और फिर बाद में इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज़ क्या होती है यार, अंडरस्टैंडिंग द प्रॉब्लम। दिस इज़ वेरी बिगिनिंग। बिफोर गेटिंग स्टार्टेड विद क्लासिफिकेशन, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम यू आर ट्राइंग टू सॉल्व। What are the class labels you are trying to predict? What is the relationship between input data and the class labels? Suppose we have to predict a patient has a certain disease or not on the basis of 7 independent variables called features. This means there can be only two possible outcomes. The patient has the diseases, or it which means true, the patient doesn't have the disease, which means false. This is binary classification problem. Okay, so then as we understand, okay, this is binary classification problem, we have understood the problem, and now we have decided which classification model it is. It is binary classification problem. Then prepare the data. So data preparation. Once you have a good understanding of problem, the next step is to prepare your data. This includes collecting and pre-processing the data and splitting it into training, validation, and test sets. In this step, the data is cleaned, pre-processed, and transformed into a format that can be used by classification algorithm. X, it is also called independent feature that we were talking about yesterday also. X were independent feature. So, in the form of N into M matrix. So X is in the form of N into M matrix. N is number of observation. Again, N is number of observation. M is number of features. Number of observation, number of features. Number of observation, number of features. Okay, so number of features means different kind of features. And then number of, so let me show you. It is like this. Number of features means age ho gaya. उसकी पेशेंट की अगर बात करें तो उसका जेंडर हो गया, ठीक है, और उसकी मतलब और क्या, हाइट बोल दो आप, ये तो हो गए क्या नंबर ऑफ फीचर्स। और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस मींस ये रो, ठीक है। सो मैं कह देता हूँ एन इंटू एम। एन क्या है, रो को डिपिक्ट कर रही है, एम क्या है, कॉलम को डिपिक्ट कर रही है। सो एम क्या हो गया, नंबर ऑफ फीचर्स, and n number of rows, that is only number of observation. Why? N vector corresponding to predicted classes for each of n observation. So basically n kya hai, unka ek class ki form mein har ek vector ke liye, ye jo har ek n vector hai uske liye uske correspond ek class predict kar rahe hain, theek hai। So har ek row ke liye ek class predict ho rahi hai yahan par, wahi y hai, theek hai। सो ये सेकेंड प्रोसेस होगी जिसके अंदर हम डेटा प्री प्रिपरेशन करते हैं, डेटा की प्रिपरेशन कर रहे हैं। थर्ड के अंदर फीचर एक्सट्रैक्शन, डेटा फीचर एक्सट्रैक्शन हो गया थर्ड वाला। सो द रेलिवेंट फीचर्स आर और एट्रीब्यूट्स आर एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम द डेटा, जो रेलिवेंट है, हर एक नहीं, हर एक पॉइंट रेलिवेंट नहीं होता है, सिर्फ जो रेलिवेंट फीचर्स है या एट्रीब्यूट है जो कि हमारे डेटा से हम एक्सट्रैक्ट करते हैं, दैट कैन बी यूज्ड टू डिफरेंशिएट बिटवीन द डिफरेंट क्लासेस।
Suppose our input X has 7 independent features, having only 5 features influencing the label or targeting values, remaining 2 are negligible, are just not correlated each other. They are just negligifying it. Then we will use only these 5 features only for the model training. Okay, then we have model selection. So in that, in fourth step, we have to select the model. Okay, there are many different models that can be used for classification, including logistic regression, decision trees, support vector machine, or neural networks. It is important to select a model that is appropriate for your problem, taking into account the size and complexity of your data and the computational resources you have available. Okay, based on that, you need to select the model. Okay, in fifth step, ML model, this is model training, sorry. So in fifth step, we are model training. Once you have selected a model, once you have selected the model, let me write, fifth step is model training. So once you have selected a model, the next step is to train it on your training data. This involves adjusting the parameters of model and minimize the error between the predicted class labels and the actual class labels for the training data. तो यहाँ पर हम minimize कर रहे हैं वो जो गलतियाँ हो रही हैं ना उसको. पहले तो हम देखो logic हमें मिल गया, logic हमारा आ गया ऊपर वाले से, model selection कर लिया, model selection से हमें एक logic मिल गया, फिर हम उसको train कर रहे हैं, basically उसकी training कर रहे हैं, तो एक अच्छा logic बनाने की कोशिश कर रहे हैं हम. ठीक है, पहला स्टार्टिंग में एक लॉजिक बना, लेकिन फिर बाद में हम धीरे धीरे उसको सही कर रहे हैं, उस लॉजिक को सही कर रहे हैं बेस्ड ऑन ट्रेन कर रहे हैं हम जो भी डेटा उसको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उसके जो एरर को है वो मिनिमाइज कर रहे हैं. बहुत सारी टेक्निक्स होती है उसके लिए, वो हम पढ़ चुके हैं पहले भी. फिर है सिक्स्थ मॉडल इवैल्यूएशन, इवैल्यूएटिंग द मॉडल. आफ्टर ट्रेनिंग द मॉडल इट इज इंपॉर्टेंट द इवैल्यूएट इट्स परफॉर्मेंस ऑन अ वैलिडेशन सेट. This will give you a good idea of how well the model is likely to perform on new unseen data. So, sixth one is model evaluation. Model evaluation. And inside that we have log loss or cross entropy loss, confusion matrix, precision, recall, and AUC rock curve are the quality matrices used for measuring the performance of the model. So model evaluate कर रहे हैं, model का evaluation कर रहे हैं, वो किसके आधार पे कर रहे हैं, log loss हो गया, cross entropy loss हो गया, confusion matrix के आधार पे, precision के आधार पे, recall के आधार पे, AUC और ROC जो मैंने आपको बताया उनके आधार पे. ठीक है, so इन सब के आधार पे हम model का evaluation करेंगे. last है, seventh है fine tuning the model. फाइन ट्यूनिंग द मॉडल में हम क्या कर रहे हैं, लिख देता हूँ, फाइन ट्यूनिंग द मॉडल. ओके, इफ द मॉडल्स परफॉर्मेंस इज नॉट सेटिस्फैक्ट्री, अगर उसकी परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, यू कैन फाइन ट्यून इट बाय एडजस्टिंग द पैरामीटर्स और ट्राइंग अ डिफरेंट मॉडल. हमने क्या किया, उसके जो डिफरेंट मॉडल्स है उनको फाइन ट्यून कर रहे हैं. कैसे एडजस्ट कर रहे हैं उसके पैरामीटर्स को और उनको फाइन ट्यून कर रहे हैं हम, और हम ट्राई कर रहे हैं डिफरेंट मॉडल के साथ में, इसीलिए तो उसको क्या कह रहे हैं, फाइन ट्यून बोल रहे हैं मॉडल को, कि भैया हम उसके जो डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स है उनको एडजस्ट कर रहे हैं. ठीक है, लास्ट है, भैया सारा काम सही है, आपका मॉडल भी सही है, इवेल्युएशन भी हो गया, अब ट्रेनिंग भी होगी मॉडल की, तो भैया अब डिप्लॉय कर दो, अब क्या दिक्कत है, इसको डिप्लॉय करो. So deploying the model. Finally, once we are satisfied with the performance of the model, we can deploy it to make prediction on new data. It can be used for real world problem. Okay, so here you can understand training the data, then we are doing feature extraction, then we have ML model. So here also we are training the data and we are also doing quality matrix that we are doing, and on the based of that we are with the help of this we are getting logic here, with the help of this ML algorithm we are getting logic here, and we are deploying this logic into it, and again
we are using it as a final and output, and we'll produce our final output here. Okay, so this is it. I hope आप समझ गए होंगे, ये ट्रेनिंग डेटा ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. ठीक है, सो ट्रेनिंग डेटा इधर गया, इसमें से अपनों ने एक्सट्रैक्शन फीचर एक्सट्रैक्ट किए, ये मेन जो एक तरीके से डेटा है हमारा. सो बेसिकली हम इसको एज ए एक्स एक्सेस डेटा को ट्रेन टेस्टिंग करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं. और देखो यही ट्रेनिंग डेटा इधर से भी जाएगा, इसमें से क्वालिटी मैट्रिक्स हमने चेक कर लिए और फिर बाद में उससे हमने एक लॉजिक तैयार किया, लॉजिक इधर से आया और टेस्टिंग डेटा इधर से आया और इसके आधार पे हमने एक वाई आउटपुट लिया. ठीक है, और वो अगर गलत है तो हमने क्वालिटी मैट्रिक्स में डालकर हमने चेक भी कर लिया, वापस से हमने चेक कर लिया उसकी क्वालिटी मैट्रिक्स कितनी है. वो हम मैंने बता दिया आपको डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स के ऊपर, पैरामीटर प्रिसीजन हो गया, रिकॉल हो गया, AOC ROC कर्व हो गया, तो इन सब के ऊपर आप कर सकते हो. ठीक है, सो आई होप आप ये समझ गए होंगे. एप्लीकेशन मैंने आपको बार बार बता दिया, ईमेल स्पैम फिल्टरिंग हो गया, क्रेडिट रिस्क असेसमेंट हो गया, मेडिकल डायग्नोसिस हो गया, इमेज क्लासिफिकेशन, सेंटिमेंट एनालिसिस हो गया, फ्रॉड डिटेक्शन, क्वालिटी कंट्रोल, रिकमेंडेशन सिस्टम्स, तो ये सब चीज़ें उसको वो कर रही है. ठीक है, सो आई होप आपको ये समझ में आया. देखो यार एक बात बताऊंगा मैं क्लासिफिकेशन के बारे में, इट्स अ वेरी वास्ट फील्ड ऑफ स्टडी, ये छोटा सा नहीं है, बहुत वास्ट है, क्योंकि इसके ऊपर ही है ना आपका जो न्यूरल नेटवर्क है उसी के ऊपर डिपेंडेंट है. इवन दो इट कंप्राइजेज अ स्मॉल पार्ट ऑफ मशीन लर्निंग एज अ होल, इट इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट वंस. दैट्स ऑल फॉर नाउ. यार मैं आपको इतना ही बता सकता हूँ इसमें, लेकिन ये इतना नहीं है यार. अपने हाथों को गंदा करो पाइथन कोड के साथ में, है ना, डर्टी योर हैंड विद पाइथन कोड. इसके ऊपर लग जाओ, इसके मॉडल्स थोड़े से देखो आजू बाजू में, फिर आपको और अच्छे समझ में आएगी ये सब चीज़ें. तो चीज़ें समझ में आई तभी आपको मज़ा आएगा, नहीं तो नहीं आएगा मज़ा आपको. ठीक है, आप इसके थोड़े थोड़े प्रोग्राम करके देखो, आपको मज़ा आएगा. ठीक है, सो इनके छोटे छोटे प्रोग्राम्स बनाओ, उनको डिप्लॉय करो और फिर बाद में इनको देखो आप. ठीक है, सो आई थिंक यू अंडरस्टूड दैट. थैंक यू एंड हैव अ गुड डे. बाय.